हाँ जी, सत श्री अकाल, नमस्ते, सलाम। मैं दुआ करता हूँ सभी भाई खुश होंगे, खुश रहें, ऊपर वाला आप पे हमेशा ही दया की नज़र बना के रखे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक कबूतरों की बीमारी होती है जो गले में बलगम रेशा बनता है, ब्लॉकेज आ जाती है बिल्कुल, जहाँ मतलब इतना जैसा फंगस की तरह हो जाता है, ठीक है? तो वो लेस सी बन जाती है मुँह के अंदर, मुँह में पक जाता है, जब व्हाइटनेस आ जाती है मुँह के अंदर, मुँह पकने से कबूतर मरने शुरू हो जाते हैं, ठीक है? व्हाइट व्हाइट सा होने लगता है, उसके बाद कबूतर दाना पानी छोड़ देता है, ठीक है? उसी से व्हाइट डायरिया भी कई बार हो जाता है, ग्रीन डायरिया भी हो जाता है, मतलब सूखे में जाके कबूतर आपका फिनिश डेड हो जाता है, ठीक है जी? तो जो ये प्रॉब्लम आती है, ठीक है? रेशा, बलगम, ठीक है? उसमें उसके लिए खास करके उसके लिए है ये मेडिसिन, ठीक है? ये है दोस्तों मेडिसिन क्रोक्सिन, ठीक है जी? क्रोक्सिन आपको ये अमेज़न, फ्लिपकार्ट और हमसे भी सीधा डायरेक्ट ऑर्डर कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट से भी आपको मिल जाएगी। इसका आपको मैं दोस्तों बता दिया कि ये किस में काम करेगी, कौन-सी बीमारी में काम करेगी, ठीक है? बहुत से दोस्तों के पास आ जाता है ना, कि लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमारे कबूतरों के मुँह पक रहे हैं, माउथ इन्फेक्शन हो गई है, तो मुँह के अंदर व्हाइटनेस आ गई है, जहाँ रेशा बलगम लेस सी बन गई है अंदर, फंगस की प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है? तो उसमें मुँह पकने से भी कबूतर मर जाएगा। बिल्कुल जो माउथ इन्फेक्शन होती है एक्चुअली इंटरनली भी होती है प्रॉब्लम कबूतर को। ये नहीं है कि मुँह के अंदर ही बस यहीं पे प्रॉब्लम है, जहाँ पे नहीं है, अंदर इंटरनल प्रॉब्लम है, ठीक है? तो दोस्तों इसमें पाउडर होता है, ठीक है? ये वाला जो है, एक तो ये वाली पैकिंग आती है दोस्तों, इसमें एक ऐसी भी पैकिंग आती है। छोटी भी आती है, उससे छोटी भी आती है ऐसे करके, ठीक है? तो इसमें क्या है दोस्तों, जो पाउडर है, ये आपने देना है ब्लैक चने जितना, ठीक है? सुबह, शाम, दोपहर चाहे दिन में 3 बार दीजिए, 5-5 घंटे के या 4 घंटे के गैप में डिफरेंस में आप दे सकते हैं इसको, ठीक है? ब्लैक चने जितना देना है, अगर कबूतर का आपका 500 ग्राम से 100 150 ग्राम से ज़्यादा है, अगर बच्चा है वो छोटा 100 150 ग्राम वज़न है, तो सिर्फ़ आधे चने जितनी ही देनी है। अगर उससे 200, 250, 300, 500 ग्राम तक है, आप ब्लैक चने जितना दे सकते हो दिन में। वो सुबह-शाम तो कंपल्सरी है देना, लेकिन अगर आप दिन में 3 बार दे दोगे, तो सुपर रिज़ल्ट मिलेगा आपको, ठीक है? बहुत जल्दी बेनिफिट होगा उसका। माउथ इन्फेक्शन के लिए अगर समझ आ गई, नहीं आई ये वीडियो में मैं क्या कहना चाहता हूँ, फिर भी कोई बता दे कि हाँ डॉक्टर साहब, आपके हो सकता है आप कुछ और नाम से उसको कह रहे होंगे, लेकिन जो मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, आपको पता चल गया होगा कि मैं किसके बारे में, कौन सी बीमारी के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है? जिसको मुंह पकने की बीमारी भी कहते हैं कबूतरों के अंदर, ठीक है? जो व्हाइटनेस आ जाती है मुंह के अंदर, व्हाइटनेस, सफेद, जैसे दूध की तरह ऐसे ऐसे हो जाता है, किसी पीले पीले रंग का, येलो कलर का हो जाता है मुंह अंदर से, ठीक है? नाक से भी रेशा बनने लगता है। नोज़ के अंदर भी दबा के देखो, उसमें भी पानी बनता है, और ये वाली प्रॉब्लम मतलब इसमें ये काम करेगी। अगर 500, 700, 500 से ऊपर है, 700, 1000, 800 ग्राम ऐसे करके है बॉडी वेट कबूतर का, तो आपने 2 ब्लैक चने जितना पाउडर दे देना है इसको। ठीक है दोस्तों? देना बिल्कुल आसान है, जब भी आपने ये पाउडर देना है दोस्तों, साथ में पानी ज़रूर देना है कबूतर को, ठीक है? और ये भी ध्यान रखना है कि कुछ ना कुछ उसके पेट में हो, फीडिंग ज़रूर करवानी है कबूतर को, नहीं खा रहा अपने हाथ से खिलाइए, ठीक है? खाली पेट नहीं देनी है, ठीक है? तो ये वाले प्रोडक्ट दोस्तों आप पूरी दुनिया में कहीं पे भी हों, आप ऑर्डर कर सकते हैं। आपको इंडिया में आपको कैश ऑन डिलीवरी भी हो जाएगी, लेकिन इंडिया से बाहर आपको पूरी पेमेंट पहले पे करनी पड़ेगी, कहीं पे भी होंगे आपको डिलीवर हो जाएगा, आपके घर पे पहुँच जाएगा, ठीक है? और मैं डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दे रहा हूँ हमारी वेबसाइट का, जो हमारी एक इंटरनेशनल वेबसाइट है, ठीक है? जो इंडिया से बाहर के जो लोग हैं, वो अगर बाय करना चाहते हैं, तो उससे वो बाय कर सकते हैं। उस लिंक पे जाके आप विज़िट कीजिए हमारी साइट पे, तो वहाँ से आप बाय कर सकते। इंडिया वाली जो वेबसाइट है, उसका भी मैं लिंक दे दूँगा, ठीक है? अमेज़न का, फ्लिपकार्ट का, वहाँ का भी मैं कोशिश रहती है कि वहाँ पे लिंक दे दें हम। तो वहाँ से आप डायरेक्ट ऑर्डर कर सकते हो, या हमें सीधा व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, वहाँ पे आप ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है? आपको मतलब डेफ़िनिटली इसका रिज़ल्ट मिलेगा ही मिलेगा।
ये प्रोडक्ट ऐसे प्रोडक्ट हैं जो रेगुलर आपके यूज़ होने होते ही रहता है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम। अगर आप अपने पास रखेंगे, आपको इसमें छोटी से छोटी पैकिंग शुरू हो जाती है। दोस्तों ये कम से कम समझ लीजिए 40 ग्राम की पैकिंग है, लेकिन ये हमने हर बंदे के लिए उसका, कोई अमीर है, कोई गरीब है, जो ज़्यादा कबूतरों वाला है, ज़्यादा मतलब वो अफ़ोर्ड कर सकता है, उसके लिए भी बड़ी पैकिंग भी ले सकता है। लेकिन 5 ग्राम से हमने शुरू की हुई है, क्योंकि हर कोई भी कस्टमर हो, उसके पास वो बंदा, कोई भी जिसके पास कम पैसा हो, वो भी प्रोडक्ट को खरीद सके। ये नहीं बड़ी-बड़ी हमने पैकिंग बना दी है, बहुत बड़ी-बड़ी है, तो वो बंदा सोचेगा यार इतना पैसा नहीं है, क्या करूँगा? ठीक है? कुछ प्रोडक्ट जो बहुत सारे हैं जो ऐसे जिनमें हमने छोटी से छोटी पैकिंग भी बना रखी है। ठीक है? वो इसलिए कि आप यूज़ करो, आपको पता चल जाएगा। एक बार आप यूज़ करोगे, देखो मैं भगवान नहीं हूँ, लेकिन फिर भी आप अगर यूज़ करोगे, एक बार में नहीं पता चलता, 1, 2 बार, 3 बार, 5 बार जब किसी पे आप कबूतरों में यूज़ करते हैं, कई बार कहीं आप लेट ही हो जाते हो इलाज करने में, उसमें मेडिसिन का भी क्या होगा? आने में मेडिसिन लेट होगी, क्या करेंगे? अपने पास मेडिसिन रखा किया करो, जुगाड़ करने बंद करो। अगर कबूतरों पे तो पैसा इतना लगा लेते हो, सब कुछ करते हो, कबूतरों के इलाज पे भी आप पैसा कुछ लगाओ, ठीक है? ताकि आपके अच्छे कबूतर ज़ाया ना हों। ठीक है दोस्तों? तो ये वाली जो प्रोडक्ट है प्रॉक्सिम, ये आप ऑर्डर कर सकते हो अमेज़न से, फ्लिपकार्ट से, और सेल्फ ऑर्डर हमें व्हाट्सएप में नीचे दिए नंबरों पे हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। और भी कोई प्रॉब्लम है और कोई बीमारी है, कुछ के किसी के बारे में भी आप हमसे बात कर सकते हैं। अगर कोई मेरा दोस्त ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह बनाना चाहता है, वो भी हम हमसे कॉन्टैक्ट कीजिए। ठीक है? आपके एरिया के हम ग्रुप बना रहे हैं व्हाट्सएप ग्रुप, तो ताकि सभी के सभी दोस्त हमारे साथ जुड़ सकें। आपकी अच्छी हेल्प कर सकें, आपको अच्छा गाइड कर सकें। ठीक है दोस्तों? तो मेरे को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो में किसी और टॉपिक पे, किसी और मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। ठीक है जी? नमस्कार, धन्यवाद।